उठ भाई उठ, आज का दिन है कुछ बदलने का। उठ जा, आज का दिन है कुछ कर गुजरने का, जिंदगी को बदलने का, अपने सपनों को पाने का, अपनी बुराइयों को मौत के घाट उतारने का। उठ जा, क्योंकि सोने से कुछ नहीं बदलेगा, उठकर ही तेरा खून खौलेगा। सोए रहने से तेरा ये खून बर्फ बन जाएगा। फिर तू सोच अपनी जिंदगी में क्या कर पाएगा। यदि समय से पहले उठ गया तो इन सब से काफी आगे हो जाएगा।